चलो हम अब इसको देखते हैं, इससे कैसे हम किसी चीज़ को ले सकते हैं, कैसे परचेज करेंगे किसी भी चीज़ को। ये रहे प्रोडक्ट्स, ये बंद है, कैसे यहाँ से परचेज करें, कैसे निकालेंगे। तो मुझे निकालना है एक पेप्सी निकालता हूँ या मिरिंडा वगैरह। तो इसके लिए हम सबसे पहले ये रहा, ये इंसर्ट नोट स्ट्रेंथ, ये 100 का नोट हम इस पर लगाते हैं, ये रुपये चले गए। इस पर कोड लिखा हुआ है, क्या चाहिए, तो वो कोड हमें सेलेक्ट करना है। 507 मिरिंडा का है, तो 507 और ये ओके किया। ये बचा हुआ रुपया इसमें आ गया, यहाँ से हमने ये बचा हुआ रुपया कलेक्ट किया और कैसे निकल रहा है, और ऐसे इसको निकाल लिया, ये मिल गया हमें। आओ ज़रूर बताते हैं। आपके साथ में पानी चाहिए? ठीक है, तो आप अपना 50 का या 100 का नोट डालिए। नहीं रुको, यहाँ पे इंसर्ट कीजिएगा। सही, एक बार निकालिए, सही से डालिए ये। हाँ ठीक है। आपका कौन सा पानी चाहिए? नॉर्मल वाला तो 408 है, तो इसका ये कोड डालिए 408 408 ओके। आपका बचा हुआ पैसा नीचे आएगा। ठीक है, बढ़िया। मैंने भी अभी सेकंड टाइम किया हुआ था। तो आप अपने कॉइन्स इकट्ठे कीजिए और नीचे से आप अपनी बोतल निकालिए। ऐसे, सॉरी, क्या हुआ? पकड़ना जा, क्या हुआ? ओके, वेलकम। कैसा रहा? मज़ा आया?